फ्रेंड्स, वेलकम टू स्किलबी। सो आप सभी के लिए स्किलबी एक और न्यू जॉब पोस्टिंग की अपडेट लेकर के आया है। ऑटो कार मैकेनिक पद के लिए वैकेंसीज रखी गई हैं। अल शामा सिटी रिपेयर वर्कशॉप कंपनी की तरफ से वैकेंसीज है। 1200 से 2000 दिरहम आपको पर मंथ पे स्केल दिया जाएगा एंड टोटल नंबर ऑफ 4 पदों पर ये ओपनिंग्स रखी गई है। सो 2 से 4 साल का अच्छा खासा वर्क एक्सपीरियंस आपके पास में होना चाहिए। अबू धाबी आपकी जॉब लोकेशन रहेगी। यूएई में आपको जॉब प्रोवाइड की जाएगी। एनी जेंडर मेल एंड फीमेल बहुत कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं एंड पाकिस्तान और बांग्लादेश नेशनलिटी वाले कैंडिडेट इस पद के लिए अप्लाई कर पाएंगे। सो बात कर लें हम जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में, तो ऑटो मैकेनिक पद के लिए 4 पदों पर ये ओपनिंग्स रखी गई है। 1200 से 2000 दिरहम आपको सैलरी दी जाएगी। वीज़ा एंड अकोमोडेशन आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा। ऑटो इलेक्ट्रीशियन, पेंटर एंड डेंटर पद के लिए भी वैकेंसीज रखी गई हैं। सो इंटरेस्टेड कैंडिडेट अगर आपका प्रोफाइल इस भर्ती से मैच करता है तो आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट एचआर बटन पे क्लिक करके इस भर्ती से संबंधित पूरी इन्फॉर्मेशन डायरेक्ट कंपनी के एचआर से ले सकते हैं एंड आप अपना इंटरव्यू फिक्स कर सकते हैं। सो अगर आपका प्रोफाइल इस भर्ती से मैच करता है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई ज़रूर करें। अच्छी खासी सैलरी एंड ऑल अदर बेनिफिट्स आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किए जाएंगे।